एक्यूप्रेशर चिकित्सा विज्ञान एक प्राकृतिक चिकित्सा विज्ञान है। इसमें किसी भी प्रकार की दवा नहीं दी जाती, इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता है और ये एक सरल चिकित्सा प्रणाली है। अगर खांसी, बुखार, जुकाम, रनिंग नोज, है फीवर, एलर्जी या लंग्स से संबंधित बीमारियां, साइनोसाइटिस या इम्यूनिटी पावर की कमी अगर हो तो अंगुली संख्या 1, 2, 3, 4 के टिप्स पर दबाव दें। साथ ही साथ 5 नंबर और 6 नंबर पर दबाव देकर आप लाभ उठाएं। इससे तमाम लक्षणों में लाभ हो सकता है। धन्यवाद।